हेलो गाइस, आज हम उत्तम नगर जा रहे हैं मार्केट में। सामान लेने जा रहे हैं और हम बताएंगे हम क्या क्या लेते हैं। और साथ में हमारी फ्रेंड भी है, छोटी बड़ी बहन छोटी बहन जो भी है ये भी जा रही है। और साथ में इनका हमारे साथ ये बेटा भी जा रहा है। अब जो जो हम उत्तम नगर मार्केट में लेंगे वो आपको दिखाएंगे और इनका भी दिखाएंगे क्या क्या नगर की मार्केट एक्सप्लोर करेंगे। ओके, चलो हमारे साथ बने रहो। अदिति बाय बाय, आप जाओगी हमारे साथ? आ जाओ, फिर वीडियो बनाते बनाते। ये है हमारी उत्तम नगर की मार्केट। और ये देखो कितनी भीड़ है, देखो यहाँ पे कितनी भीड़ है, देखो। बहुत रश है। अब देखो हम जाएंगे पहले हम ड्राई क्लीन की शॉप पे जाएंगे। पहले पहले उसकी बर्तन वाली शॉप पे जाएंगे, कुछ लेना है हमको। देखो कितनी भीड़ है मार्केट में, पीछे कितनी भीड़ है ना मार्केट में। अभी हम जा रहे हैं। अब हम जा रहे हैं ड्राई क्लीन की शॉप पे सूट लेना वहां पे। और मार्केट पे इतना रश है कि बहुत ज्यादा, क्योंकि हम यहाँ पे कैसे क्या ले समझ नहीं आ रहा कि इतना धक्कम धक्की हो रही है। जैसे यहाँ पे फ्री में सामान मिल रहा है, इतना रश है उत्तम नगर आ रहे सामान रोड पे और बहुत ही ज्यादा है। तो अब चलो, अब बने रहिए हमारे साथ, आपको दिखाते हैं पूरी उत्तम नगर की मार्केट कैसी है कैसी नहीं है और वहाँ पे क्या क्या है। और अब हमारी ड्राई क्लीन की शॉप आने वाली है और आपको दिखाते हैं। अब भाभी सूट ले रहे हैं हम, अभी दिखाते हैं। अभी भैया लेके आ रहे हैं, फिर अभी आपको दिखाते हैं कि हम सूट ले रहे हैं। हाँ, मैंने अपना सूट ड्राई क्लीन के लिए दिया था, तो आज उठाने आए हैं। उसके बाद छोटे से दीदी की हमको कैप लेनी है। कैप लेके फिर मेरी फ्रेंड के घर जाना है, उसको नीचे बुला के उससे बातें करनी है। उसके बाद हम घर जाएंगे। और ये देखो मंदिर भी दिखाई कितना अच्छा है। जय माँ। आशी मंदिर देखना कितना अच्छा है। शेरावाली भाभी मंदिर, पीछे देखो मंदिर शेरावाली माता का। जय माता की जय, शेरावाली माता की जय हो। गाइस, मेरा सूट पैक हो रहा है। वो भैया देखो, उधर देखो, वो पैक कर रहे हैं मेरा सूट ड्राई क्लीन वाला। अभी फिर हम सूट लेके कहाँ जाएंगे? उसके बाद इसकी कैप। अब हम छोटे बच्चे की कैप ले रहे हैं, ये देखो। आप बताना कैसी लग रही है, कौन सा कलर ले इन पे। ये देखो गाइस, ये ऊपर मुकरो बेटा, ऊपर मुकरो। ये बन गया ऋतिक रोशन साइड में। ये ऋतिक रोशन जैसा नहीं लग रहा, देखना। हाँ, अर्शु कैसी लगी आपको, बताओ। अच्छी। अच्छी। थैंक यू मौसी। थैंक यू मौसी बोलो। थैंक यू मौसी। इसको पसंद आई है, ये वाली ले ले अर्शु, ये वाली ले ले। ये कलर अच्छा नहीं है, कौन सी लेनी है आपको? कौन सी लेनी है आपको? ये वाली ये अच्छी लग रही है। भैया ये दिखा दो, ये वाली। वैसे भाभी ब्लैक अच्छी है। गर्मियों में ब्लैक अच्छी होती है। ये ठीक है। ये टाइट तो नहीं, रीना चेक कर, रीना चेक कर इसको। ठीक है। आशु ले ली आपने? अच्छी है ये वाली। कौन सी लेनी है? ये वाली है। छोटी नहीं है वैसे, ठीक है रीना, इसको तुम पीछे से थोड़ा सा कर देना। हाँ गाइस, ये देखो कितनी बढ़िया बैंगल्स है, ये देखना कितनी बढ़िया। पिंक कलर देखो कितने अच्छे है, देखना। ये वाला कलर देखो कितना ट्रांसपेरेंट, देखो। ये देखो कितना प्यारा है, लेकिन मैं पहन नहीं सकती, ये पहनेगी। मैं पहन नहीं सकती। कितने की है ये? कितने की है? 100 की। ये मल्टी कलर, ये देखो
कितने की? 100 की 4। ओके। ये देखो ये गाइस देखो कि मल्टी कलर कितना अच्छा लगा, देखो वाओ अच्छा है। ये देखो गाइस, इधर ये आर्य स्मार्ट रोड की मार्केट है, एक से बढ़ के एक चीज है हमारे यहाँ पे। ये देखो। हेलो गाइस, ये हमारी उत्तर नगर में काली कथा, यहाँ से जो भी स्वीट्स वगैरह लेती हूँ, तो जो भी स्वीट्स लेती हूँ मैं यहीं से लेके जाती हूँ। बड़ी अच्छी है, अच्छी वो बहुत टेस्ट भी अच्छा फेमस है। दुकान है ये, बहुत फेमस दुकान है ये, काली कटा के नाम और ये से। गोयलसन, ये इधर से मैं अपने बच्चों के कपड़े वगैरह जो भी है ना लेके जाती हूँ। जैसे छुटकू जा रहा है ना आगे, रीना का लड़का, उसके लिए परचेजिंग मेरी वो यहीं से होती है। सारी हाँ परचेजिंग हम बिल्कुल लोग बिल्कुल। करते हैं। गाइस ये देखो लटकन कितनी अच्छी, देखो वाह। ये कैसे दी? ये 100 रुपए की है गए या भाई, कितनी अच्छी कलरफुल था। ये वाला कितनी अच्छी लग रही है, देखिए ये वाली 100 रुपए की कितनी है? 2 या 1 है? ये देख आशु, देखो कितनी अच्छी लग रही है ना। मेरा फेवरेट कलर मैरून, मेरा फेवरेट कलर है मैरून। बल्कि सारे एक से बढ़ के एक, सारे बहुत अच्छे हैं ये। लेकिन मैं सूट पहनती नहीं, मैं कुर्ती सूट में पहनती नहीं हूँ, लेकिन लटकन बहुत अच्छे हैं ये। चलो गाइस, और आगे दिखाते हैं आपको क्या क्या है। जब मार्केट में जाते हैं कहीं पे भी, तो आप क्या बोलते हो? मौसी की पानी। तो आज मेरे को प्यास लगी, तूने पानी क्यों नहीं मांगा? आज मेरे को प्यास लगी है, बोलो मम्मी पानी। पानी बोलो, बोलो यहाँ से ये बोलो मौसी जी पानी चाहिए। ये देखो गाइस, ये हेलो गाइस, ये शॉप है, मैं हमेशा यहीं से परचेज करती हूँ। और ये जैसे 500 की हो तो 400 ये भाई साहब कर देते हैं, इतने अच्छे हैं ना यहाँ पे। कोई भी बिल्कुल चेहरे पे कोई शिकन नहीं, जितना बोलो उतना कम कर देते हैं। और जो ये उत्तर नगर का मेन कलगिर गुरुद्वारा, बिल्कुल रिजनेबल रेट है और बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं इनके पास, और बिल्कुल रोड के गुरुद्वारे के बिल्कुल सामने वाली शॉप है ये। इस गुरुद्वारे का कलगीकर गुरुद्वारा है ये, इसके बिल्कुल अपोजिट में ये शॉप है। तो यहाँ पे एक बार विजिट करो, बहुत ही अच्छी अच्छी वैरायटी यहाँ पे, सभी वैरायटी मिल जाएगी। हाँ सभी वैरायटी हमारे पास, बच्चों की, बड़ों की, लेडीज जेंट्स, हर एक फुटवेयर से रिलेटेड जो भी आइटम है सब हमारे पास मिलेगी, जो मर्जी ले। एक बार हमारे कहने से, इनके कहने से एक बार विजिट करके देखो, या ना भी कुछ खरीदना हो तो विंडो शॉपिंग करके देखो एक बार। बिल्कुल बहुत अच्छी है, एक बार जरूर आना इनकी शॉप पे, बिल्कुल गुरुद्वारे के सामने। और ओके बाय बाय। अच्छा जी, इससे अच्छे तो वो थे।